नमस्कारम। मैं हूं योगी नित्य और आज हम ईएनटी की स्पेशल सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसकी पहली वीडियो है ये। ईएनटी यानी आंख, नाक और गले की सारी समस्याओं के बारे में हम क्रमशः चर्चा करते जाएंगे। आज का प्रश्न है जो किसी साधक ने पूछा कि मैं खांसी मुझे बहुत पुरानी है और बहुत समय से है, लेकिन मेरे को कोई भी दवाई खाने से गला पक जाता है। खांसी की दवाई खाने से गला पक जाता है या नाक से खून आ जाता है। कई लोगों की ये समस्या है, शिकायत है कि खांसी की दवाई खाते हैं तो गला पक जाता है। ये क्यों होता है और इसका निवारण बताइए, और खांसी भी ठीक हो इसका ट्रीटमेंट बताइए। देखिए, इस चीज को ध्यान से समझिए कि खांसी की दवाई खाने से गला क्यों पकता है। क्योंकि खांसी एक कफ रोग है। कफ यानी जो म्यूकस, पानी की अधिकता और ये सबसे होता है शरीर में ठंडक पड़ जाने से। तो बाहर का गलत मल खाने से भी होता है, लेकिन मौसम बदल गया या उससे भी कई बार हो गया तो कफ बढ़ने से शरीर में खांसी, बलगम आदि होता है। लेकिन कई बार खांसी के साथ साथ आपकी बॉडी में गर्मी भी पड़ी होती है, हीट ज्यादा होती है, लीवर में गर्मी होती है या कईयों का शरीर गर्म होता है। तो उस स्थिति में क्या करना है, कैसे पता चले कि किसको गर्मी पड़ी है, कैसी दवाई किसको देनी है। एक चीज हमेशा ध्यान रखें, अगर आपको खांसी की दवाई से मुंह पकता है, गला पकता है या नाक से खून आता है, आपको खांसी की दवाई में फिर ठंडी चीज डालनी है साथ में। वो है नींबू का रस। नींबू का रस या और भी बहुत सारी मेडिसिन है, मैं बताऊंगा। सबसे पहले समझ लें करना क्या है। आपको 4 चम्मच शहद लेना है। 4 चम्मच शहद में आप 2 चम्मच अदरक का रस मिला लें और 2 चम्मच ही नींबू का रस मिला लें। नींबू का रस, अगर आप गर्मी ज्यादा पड़ी हुई है तो आप 2 चम्मच की बजाय नींबू का रस 3 चम्मच भी ले सकते हैं। तो 4 चम्मच शहद, 3 चम्मच नींबू का रस, 2 चम्मच अदरक का रस, और साथ में उसमें डाल दें 7 से 10 टुकड़े काली मिर्च के, टुकड़े टुकड़े करके। और 7 टुकड़े भी काफी हैं। अगर आपको ज्यादा मुंह पकता है, गला पकता है, तो 7 टुकड़े काली मिर्च और 7 पत्ते तुलसी के। तुलसी के पत्तों को ऐसे नहीं डालेंगे, अच्छी तरह से उसको घोट लेना जरा। जैसे अदरक का ही रस लिया या अदरक और नींबू का रस में ही उसको पहले अच्छे से घोट लो किसी इमाम दस्ते में, तो वो पेस्ट बन जाएगी काली मिर्च के साथ और सारी चीजों के साथ। उसको शहद, काली मिर्च, नींबू सबको डाल के घोट लो तो तुलसी के पत्ते एकदम पेस्ट बन जाएगी। तो वो पेस्ट ये सारी बना करके आप रख लें। इसमें हल्की सी काली मिर्च जो आपने डाली है, तो ये चूरा बन जाएगी पूरी अंदर घुटने से। तो ये इसके साथ साथ अगर आपको अदरक नहीं मिलता, अदरक कई बार अवेलेबल नहीं है आसपास, तो आप सौंठ डाल सकते हैं, ड्राई जिंजर। अगर आपको अदरक मिल जाए तो 2 चम्मच रस डालना है। अगर अदरक नहीं मिलता तब, क्योंकि सौंठ गर्म होती है अदरक से, ये ध्यान रखना। तो चम्मच का 1/8वां हिस्सा डाल दो सौंठ का, अगर अदरक ना मिले। बहुत रेयर है। अगर अदरक ना मिले तो ना डालना अच्छा है। सूंठ कई बार गर्मी कर जाती है, तो ये जिनको ज्यादा बलगम है उनको सूंठ और अदरक जरूरी देना पड़ता है। तो खुश्क खांसी में तो बेशक अगर आप सूंठ ना भी डालें तो चल जाएगा। तो ये सारी औषधियां मिक्स करी, तो इनको मिक्स करके आप पेस्ट बना के रख लें। ये पेस्ट, क्योंकि खांसी की दवाई देने का एक नियम होता है। खांसी की दवाई आपने ऐसे गट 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 कई लोग खा लेते हैं, मैंने कई बार कहीं को देखा ऐसे खांसी की दवाई लेते हैं, ऐसे मुंह में चम्मच भर के फटाफट 2 चम्मच पी लेते हैं मजे से। उससे फायदा नहीं होगा। खांसी की दवाई चाट कर लेनी है उंगली से, पहली बात, क्योंकि चाट कर लेने से वो गले में लग लग के आपको आराम देगी। दूसरी बात, खांसी की दवाई को पहले धीरे खाना। दूसरी बात, खांसी की दवाई दिन में कई बार देनी पड़ती है। 2 बार देकर नहीं ठीक होती खांसी, तो कई बार देनी पड़ती है खांसी की दवाई। इसीलिए आप थोड़ी मात्रा में लें। एक तो खांसी की दवाई खाने से पहले गुनगुना पानी या गर्म पानी पिए, ताकि आपका जितना कफ है, बलगम है, सब पहले नीचे उतर जाए। खाना वाना खा के आप उसके बाद जब थोड़ा गर्म गर्म पानी पिया खाना खाने के बाद, इतना सा, उसके बाद ये जो मलहम है, जो बनाई पेस्ट आपने, इसको चाट लें। कितना चाटें? 2-2 चम्मच, 1.5-1.5 चम्मच दिन में आप 3 को बार चाट सकते हैं। आप 3 बार चाट सकते हैं, 4 बार भी चाट सकते हैं, लेकिन थोड़ा वक्त दे करके, एकदम से भी इकट्ठा नहीं लेना। तो 2 चम्मच आपने सुबह चाटनी है या दोपहर को चाटनी है या रात को चाटनी है, उसको कैसे चाटना है, आपने उसको कटोरी में डाल लेना है और धीरे धीरे उंगली के साथ चाटना है। 2 मिनट लगा के खाना है उसको। पहले गर्म पानी पी के गला साफ करना, फिर इसको लेना। तो धीरे धीरे खाने से आहिस्ता आहिस्ता दवाई अंदर जाएगी, तो गला नहीं पकेगा। एकदम अंदर दवाई चली जाती है तो गला पक जाता है, नाक से खून आ जाता है। दूसरी बात, आपको कच्ची चीजें नहीं खानी, सलाद नहीं खाना,
कच्ची चीजों में सलाद आदि का परहेज रखना है। फल तो खा सकते हैं, सेब खा सकते हैं, केला नहीं खा सकते खांसी बलगम में, और दही नहीं खा सकते। दूध के प्रोडक्ट्स थोड़े दिन परहेज रखो। तो ये पुरानी से पुरानी खांसी में आराम आता है, लेकिन थोड़ा वक्त लगता है। गर्म पानी पीकर गला साफ करके दवाई लें। दिन में ज्यादा बार देनी पड़ती है खांसी की दवाई। फिर आप कहेंगे जी बार बार इसी दवाई को रिपीट करें, नहीं, 3 बार इस दवाई को रिपीट कर लें। उसके अलावा आप गर्म पानी बॉयल करें, और जब 1/4 रह जाए, 1/4 यानी पानी 1 गिलास बॉयल करने को रखा, जब 1/4 रह जाए तो वो गरम गरम आपने सिप सिप करके पी लेना है। दवाई के बाद में नहीं, दवाई पी करके घंटा भर कुछ नहीं खाना। उसके बाद जब 1-1.5 घंटे बाद फिर खांसी छिड़ती है, तो वो पानी आप गरम गरम दिन में 2-3 बार पी लें। तो ये भी एक मेडिसिन का काम करेगा। जब 1/4 रह जाए पानी तब, वैसे नहीं। तो वो आपको आपके गले को आराम देगा। इसके अलावा भी आप लसूड़े की चटनी मिलती है, लसूड़े की चटनी अगर पंसारी वाले से मिल जाए तो बीच बीच में कभी वो चाट ली। तो इस तरह से आप दिन में जब काफी सारी 5-6 बार ऐसी दवाइयां बदल बदल के, 2-3 बार जो मैंने अभी बताई वो, और 2-3 बार ये चटनी वाली चटनी, लसूड़े की चटनी ठंडी होती है, आपको नुकसान नहीं करेगी। मलहम की तरह आप चाट चाट के लें तो आपका गला भी नहीं पकेगा, और आपको गर्मी भी नहीं पड़ेगी, और आपको जिनकी तस्वीर गर्म है बॉडी की, उनको भी ये दवाई आराम से सूट कर जाएगी। बस ध्यान यही रखना है कि अगर आपको वाकई में बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है, तब आप फिर अदरक और अदरक की मात्रा और घटा सकते हैं, काली मिर्च और इस सब गर्म चीजों की मात्रा घटा सकते हैं, लेकिन नींबू की मात्रा पूरी रखें। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।